आपका स्वागत है एम गुड हेल्थ चैनल पर। यहाँ हम आपको सेहत से जुड़ी आसान और असरदार जानकारी देते हैं। अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत काम का है। आज हम आपको बताएंगे 9 घरेलू नुस्खे जिन्हें अपनाकर आप सर्दी खांसी से तुरंत राहत पा सकते हैं। सर्दी खांसी क्यों होती है? मौसम बदलने पर शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर हो जाती है। ठंडी चीजें खाने, ठंडी हवा में रहने या नमी से इन्फेक्शन बढ़ता है। गले और छाती में बलगम जमा हो जाता है, जिससे खांसी बार बार आती है। सर्दी खांसी के 9 फायदे उपाय। अदरक और शहद का कमाल। अदरक का रस और शहद मिलाकर दिन में 2 बार लेने से गले की खराश और बलगम तुरंत कम होता है। तुलसी की पत्तियों का जादू। तुलसी के 5-7 पत्ते उबालकर पीने से खांसी, बुखार और जुकाम में तेजी से राहत मिलती है। हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले हल्दी वाला दूध पीने से इम्यूनिटी मजबूत होती है और खांसी जुकाम जल्दी ठीक होता है। भाप लेना, स्टीम थेरेपी। गर्म पानी की भाप में अजवाइन या पुदीना की पत्तियां डालें और भाप लें। इससे नाक बंद और सीने की जकड़न दूर होती है। लहसुन की गर्मी। लहसुन को तिल के तेल में भूनकर खाने से सर्दी खांसी और गले के दर्द से तुरंत आराम मिलता है। गर्म पानी का सेवन। दिन भर गुनगुना पानी पीने से शरीर से बैक्टीरिया निकल जाते हैं और गला हमेशा साफ रहता है। अजवाइन का उपयोग। अजवाइन के बीज को तवे पर हल्का भूनकर कपड़े में बांध लें और सूंघें। इससे नाक खुल जाती है और सांस लेने में आराम मिलता है। काली मिर्च और शहद। काली मिर्च का पाउडर शहद में मिलाकर खाने से पुरानी खांसी भी धीरे धीरे ठीक हो जाती है। गर्म सूप और काढ़ा। गर्म सूप या घरेलू काढ़ा तुलसी, अदरक, लौंग और दालचीनी से बना, पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और ठंड जुकाम तुरंत कम होता है। वार्निंग साइन। सावधानियां। ठंडी, तैलीय और बासी चीजों से दूर रहें। ज्यादा देर तक ठंडी हवा में न रहें। अगर खांसी 1-2 हफ्ते से ज्यादा रहे तो डॉक्टर से जरूर सलाह लें। तो दोस्तों, ये थे सर्दी खांसी के 9 घरेलू नुस्खे जो आपके लिए रामबाण साबित होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और हाँ, हमारे चैनल एम गुड हेल्थ को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आपको मिलती रहे सेहत से जुड़ी आसान और काम की जानकारी।